लोटस आयुर्वेदा इंडिया में आपका स्वागत है। मैं हूं उत्पल चौधरी। प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिला के शरीर में कई बदलाव होते हैं। प्रेगनेंसी में शरीर की इम्यूनिटी काफ़ी कमज़ोर हो जाती है, जिसकी वजह से बीमारियों और इन्फेक्शन का खतरा काफ़ी बढ़ जाता है। मौसम बदलने पर सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार और सिर दर्द जैसी समस्याएं होना आम बात है। लेकिन प्रेगनेंसी में फ्लू होने पर गर्भवती महिला को काफ़ी दिक्कत होती है। ऐसे में कई महिलाएं प्रेगनेंसी में होने वाले सर्दी, जुकाम और फ्लू से राहत पाने के लिए दवाओं का सेवन करती हैं। लेकिन प्रेगनेंसी में खुद से भी किसी भी तरह की दवाइयों का सेवन नुकसान पहुंचा सकता है। इसलिए आप अपने डॉक्टर से पूछ के ही कोई भी दवाई खाएं। किसी के सलाह पे डॉक्टर के अलावा दवाई ना खाएं, क्योंकि आपके पेट में एक नन्ही सी जान है। इसके अलावा प्रेगनेंसी में सर्दी, जुकाम और फ्लू से राहत पाने के लिए आप कुछ घरेलू उपाय भी आजमा सकते हैं। एक घरेलू उपाय हैं जो आप अपनाएंगे, जिससे सर्दी, खांसी दूर हो जाएगी। इससे आपके बच्चे को कोई भी नुकसान नहीं होगा और आपके किचन में मौजूद है। तो है वो अदरक। प्रेगनेंसी में सर्दी, खांसी या फ्लू से राहत पाने के लिए अदरक का सेवन फायदेमंद होता है। अदरक में एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं। अदरक का सेवन करने से खांसी, जुकाम और छाती में जमा कफ से छुटकारा मिलता है। इसके लिए आप 1 गिलास गर्म पानी में 1 इंच अदरक के टुकड़े को उबाल लें। आप टुकड़ा डालना चाहें टुकड़ा डालें, नहीं तो ये एकदम नन्ना जो है ना, आप उसको पीस के उसमें डाल सकते हैं। फिर इसको उबाल लें, फिर इसे छान लें और घूट कर इसका सेवन करें। ऐसा करने से आपको सर्दी, खांसी से जल्द राहत मिलेगी। हमारा अगला उपाय है तुलसी। तुलसी में कई औषधीय गुण होते हैं। इसमें एंटी माइक्रोबियल, एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी एलर्जिक गुण पाए जाते हैं। इसके अलावा तुलसी में एंटी ट्यूसिव गुण भी मौजूद होते हैं, जो खांसी से राहत प्रदान करते हैं। तुलसी सर्दी, खांसी और मौसमी संक्रमण से छुटकारा दिलाने में बहुत प्रभावी है। इसके लिए आप 1 गिलास पानी में 5-6 तुलसी की पत्तियां उबाल लें, फिर इसे छानकर और शहद मिलाकर इसका सेवन करें। आप दिन में 2 बार इसका सेवन कर सकती हैं। हमारा तीसरा उपाय है हनी, यानी शहद। शहद औषधीय गुणों से भरपूर होता है। इसमें एंटी बैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण मौजूद होते हैं। शहद जुकाम और सांस संबंधी समस्याओं को कम करने में प्रभावी है। शहद में मौजूद एंटी माइक्रोबियल गुण गले में खराश, खांसी और इन्फ्लेमेशन से राहत प्रदान करते हैं। इसके लिए आप 1 चम्मच शहद को 1 चम्मच अदरक के रस के साथ मिलाकर पी सकती हैं। दिन में 2 बार इसका सेवन करने से आपको सर्दी, जुकाम से राहत मिलेगी। हमारा अगला उपाय है अजवाइन। प्रेगनेंसी में सर्दी, खांसी से राहत पाने के लिए आप अजवाइन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अजवाइन में एंटी बैक्टीरियल और एंटी फंगल गुण पाए जाते हैं, जो संक्रमण से बचाव करते हैं। अजवाइन का सेवन करने से इम्यूनिटी बूस्ट होती है और सर्दी, खांसी का जोखिम कम होता है। इसके अलावा अजवाइन छाती में जमा कफ को भी आसानी से बाहर निकाल सकता है। इसके लिए आप 1 गिलास पानी में 1 चम्मच अजवाइन उबाल लें, फिर इसे छान लें और इसका सेवन करें। आप दिन में 2 बार अजवाइन का काढ़ा बनाकर पी सकते हैं। हमारा अगला उपाय है हल्दी। प्रेगनेंसी में सर्दी, खांसी और फ्लू के लिए हल्दी एक रामबाण औषधि है। हल्दी में एंटी बैक्टीरियल, एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं। इसके अलावा हल्दी में मरक्यूमिन,
नामक तत्व पाया जाता है जो इम्यूनिटी बूस्ट करने में मदद करता है। हल्दी का सेवन करने से गले में इन्फेक्शन से भी राहत मिलती है। इसके लिए आप रात में सोने से पहले दूध में आधा चम्मच हल्दी पाउडर उबालकर पी सकती हैं। इसके अलावा आप गर्म पानी के साथ भी हल्दी का सेवन कर सकते हैं। तो ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने आपको बताया प्रेगनेंसी में सर्दी खांसी जुकाम अगर होता है तो किस तरह आयुर्वेदिक तरीके से आप उसको दूर कर सकते हैं। धन्यवाद।